अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मैं भी ठीक हूँ अल्लाह के शुक्र से। तो आज मौसम बिल्कुल साफ़ है इस्लामाबाद में। लगता है शायद इधर एक्सीडेंट हुआ है। हो गया। पुलिस वालों ने वो रोका हुआ है। ये बेचारे मजदूर लोग रात दिन इधर गुजारते हैं। लोग कहते हैं काम के लिए ले जाते हैं, नहीं तो फ्री। तो मौसम की बात नहीं कर रहा था। मौसम में बिल्कुल नीट एंड क्लीन, धूप है, लेकिन गर्मी इतनी ज़्यादा नहीं है। आपने लाजमी बताना है अपने इलाके शहर में मौसम के बारे में। इधर रात तक तो हल्की हल्की बारिश भी थी और बादल भी ज़ोर शोर से थे। तो अब मौसम साफ है, धूप है,